हे गाइस, मेरा भी नवीन आप देख रहे नपिन टेक्निकल जॉन। तो गाइस आज हम बात करेंगे रियलमी नार्जो 70 टर्बो 5G के बारे में। एंड गाइस आज का हमारा टॉपिक है हाउ टू सॉल्व साउंड प्रॉब्लम, स्पीकर नॉट वर्किंग प्रॉब्लम्स। तो गाइस अगर आपके फ़ोन में आपको साउंड से रिलेटेड इशू है, जैसे कि आपके फ़ोन में आपको किसी भी चीज़ का साउंड शो नहीं कर रहा है, साउंड्स प्राप्त नहीं हो रहा है, तो आप कैसे सॉल्व करेंगे? तो वीडियो को लास्ट तक देखिए एंड समझिए। एंड अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो आप सेटिंग्स में जाइएगा एंड सेटिंग्स में आपको साउंड एंड वाइब्रेशन सेटिंग्स पे क्लिक कर देना है। एंड यहाँ पे आपको वाइब्रेट ऑन रिंग के ऑप्शन को इनेबल कर देना है, ऑन कर देना है। तो गाइस इससे होगा क्या कि आपको जब भी कोई भी कॉल्स वगैरह प्राप्त होगा तो आपके फ़ोन में रिंगटोन के साथ आपका फ़ोन वाइब्रेट करेगा। एंड यहाँ से आप वॉल्यूम्स को इंक्रीज़ कर दीजिएगा, बढ़ा दीजिएगा, जैसे कि मीडिया वॉल्यूम, रिंगटोन्स वॉल्यूम, नोटिफिकेशंस वॉल्यूम, अलार्म वॉल्यूम को। एंड नीचे में आप चेक कर लीजिएगा कि आपके फ़ोन में नोटिफिकेशन टोन एंड रिंगटोन सेट है या नहीं। तो गाइस आप इस टाइप से जैसे ही सेटिंग्स करेंगे तो आपके फ़ोन में साउंड से रिलेटेड प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएंगी। तो गाइस ये था आज का हमारा टॉपिक। उम्मीद है गाइस आपको वीडियो पसंद होगी। आज के लिए बस इतना ही। थैंक यू।